नमस्कार दोस्तों, मैं राजीव हेल्थ केयर में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम एक बहुत ही असरदार रेमेडीज लेके आए हैं जो बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाएगी और आपके सर्दी जुकाम गला दर्द में बहुत ही असरदार कारगर साबित होगी। तो दोस्तों, आज की वीडियो में आप हमारे साथ बने रहिए। तो चलिए आज हम शुरू करते हैं इस रेमेडीज को बनाते कैसे हैं। सबसे पहले गैस पर एक बर्तन रखेंगे। बर्तन रखने के बाद उसमें हम एक गिलास पानी ऐड करेंगे। ये आप लोग देख सकते हैं, हम 1 गिलास पानी इसमें ऐड कर दिए हैं। पानी को उबलने देना है दोस्तों। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं पानी में उबाल स्टार्ट हो गया है, यानी ये बॉयल होना शुरू हो गया है। इसके अंदर बबल आ रहे हैं। पानी जब अच्छे से उबल जाए तो इसमें सबसे पहले ऐड करेंगे हल्दी। इसमें हम 1 चम्मच हल्दी ऐड करेंगे दोस्तों। ये आप लोग देख लीजिए, हल्दी डाल के इसको अच्छे से मिला लेना है। इसमें हम सबसे पहले ऐड करेंगे हल्दी। जी हाँ, हम सभी जानते हैं कि हल्दी कितना भी बेनिफिशियल है हमारे बॉडी के लिए। हल्दी के गुणों के बारे में हम सभी बहुत अच्छे से जानते हैं, लेकिन हमारे बॉडी के पार्ट के लिए भी बहुत इफ़ेक्टिव है ये हल्दी। तो ये आप लोग देख सकते हैं पानी में हल्दी अच्छे से मिल चुका है। अब इसमें हम 1 चुटकी नमक ऐड करेंगे। ये हम देखिए, ये 1 चुटकी हम नमक इसमें ऐड कर रहे हैं, क्योंकि इसको पीने में इसका टेस्ट अच्छा हो जाएगा। तो दोस्तों, इसको भी थोड़ी देर तक मिक्स कर लेंगे। अब देखिए, अब हमारा जो ये मिक्सर है बनकर रेडी हो गया है। तो दोस्तों, अब हम गैस को करेंगे बंद, और बंद करने के बाद अब इसको हम 1 गिलास में छान लेंगे। इसको हम 1 गिलास में छानते हैं दोस्तों। ये आप देख सकते हैं मेरा ये जो मिक्सर है ये बन के रेडी हो चुका है। इसको हम चाय छन्नी की मदद से छान लेंगे। ये आप देख सकते हैं हमने इसको छान लिया है। तो देखिए दोस्तों, ये कितना जल्दी से झटपट से ये मिक्सर तैयार हो गया। तो मैं आपको बताता हूँ इसको गर्मा गर्म पीना कैसे है। अब इसमें हम आधा कटा हुआ नींबू, जो इसका बीज निकाल के, इसमें हम देखिए 2 बूंद नींबू ऐड करेंगे। उसके बाद इसको पीना है सिप सिप करके। जब थोड़ा ठंडा हो जाए तो गुनगुना ही आप इसको चाय की तरह पी सकते हैं। जब आपको पीना है तभी इसको आप बनाइए। हो सके तो सुबह आप इसको पीजिए या रात में। बहुत जल्द ही आपको इसका रिजल्ट मिलने लगेगा और आपका सर्दी जुकाम खांसी सब सही हो जाएगा। तो दोस्तों, इसका रिजल्ट बहुत जल्दी आपको मिलने लगेगा और इसको पीने से आपका सर्दी खांसी जुकाम सब सही हो जाएगा। तो आपसे निवेदन है कि एक बार इस नुस्खे को ट्राई करके ज़रूर देखें। अगर ये नुस्खा आपको फ़ायदा करता है तो हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। ऐसे ही जानकारी के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करना ना भूलें। धन्यवाद।